हेलो बच्चों, आज हम जीके बुक का 8th चैप्टर करेंगे जो है इंडेंजर बर्ड्स। मतलब जो पक्षी अपने खात्मे के करीब हैं, जो ख़त्म होने वाले हैं। इंडेंजर्स बर्ड्स आर दोज बर्ड्स ऑफ विच ओनली अ फ्यू आर लेफ्ट इन द वर्ल्ड। मतलब जो पक्षी बहुत ही कम संख्या में हमारे पास बचे हैं उनको बोलते हैं इंडेंजर बर्ड्स। सम वेराइटीज ऑफ क्रेन्स एंड ईगल्स आर एग्जाम्पल ऑफ इंडेंजर बर्ड। मतलब बहुत सारी प्रजातियां जो बगले और ईगल्स की हैं, ईगल्स यानी बाज की हैं, वो एक एग्जाम्पल है ख़त्म होने वाले पक्षियों की। तो इस इंडेंजर बर्ड जो चैप्टर नंबर 8 है, इसमें कलर करना है इस बर्ड को। तो कलर दिस इंडेंजर बर्ड, इस इंडेंजर बर्ड को कलर करना है। इट इज़ कॉल्ड द स्पून बिल्ड सैंड पाइपर। इसको स्पून बिल्ड सैंड पाइपर बोलते हैं। इसको हम अगली वीडियो में जो है वो पेंट करेंगे, कलर करेंगे। आज हम चैप्टर नंबर 9 करते हैं जो है प्लांट्स ट्रिविया। प्लांट्स के बारे में है ये चैप्टर। ट्रीज, बशेस, सर्ब्स, हर्ब्स, ग्रासेस, फर्न्स आर कॉल्ड प्लांट्स। मतलब पेड़, पौधे, जड़ें, दवाइयाँ वाले पौधे, घास, इसी तरीके से सारे तरह के पौधे जो हैं वो प्लांट्स कहलाते हैं, मतलब पौधे कहलाते हैं। मोस्ट प्लांट्स ग्रो ऑन लैंड। ज़्यादातर प्लांट्स जो हैं वो धरती पर पैदा होते हैं और बढ़ते हैं। बट सम ग्रो इन वाटर टू। मगर कुछ जो हैं वो पानी में भी पैदा होते हैं। तो हमने इस वीडियो में हमें दो टाइप के आंसर दिए गए हैं और एक क्वेश्चन दिया गया है। इनको हमने देख के सही पे निशान लगाना है, टिक लगाना है। तो कलर द बॉक्स कंटेनिंग द करेक्ट आंसर। कलर करना है बॉक्स को जिसमें करेक्ट आंसर है। पहला क्वेश्चन है, इट होल्ड्स द प्लांट अपराइट। इसका मतलब ये प्लांट को ऊपर की तरफ पकड़े रखता है। मतलब प्लांट्स को खड़ा रहने की मदद करता है। पहला है स्टेम, दूसरा है लीव्स। स्टेम होता है उसकी जो जड़, उसका जो तना है, और लीव्स होते हैं उसके पत्ते। तो कौन सी चीज़ है जो किसी पौधे को खड़ा रहने में मदद करती है? वो है उसके स्टेम्स। तो ये आंसर सही है। सेकंड क्वेश्चन है, दीज यूज सनलाइट टू मेक फूड फॉर द प्लांट। ये चीज़ सनलाइट की मदद से प्लांट के लिए भोजन बनाती है। तो कौन सी चीज़ है? पहला है फ्लावर, दूसरा है लीव्स। क्वेश्चन है कि कौन सी चीज़ सनलाइट के थ्रू प्लांट के लिए फूड बनाती है? आंसर है लीव्स। लीव्स के कारण ही प्लांट्स के लिए फूड बनता है। ये गलत आंसर है, फ्लावर्स। सही आंसर है लीव्स। थर्ड है, इट फिक्सेस द प्लांट टू द सॉइल। मतलब ये प्लांट को मिट्टी में पकड़े रखता है। कौन सी चीज़ है? स्टेम या रूट। स्टेम होता है उसका तना, रूट होती है उसकी जड़। तो कौन सी चीज़ है जो एक प्लांट को मिट्टी में पकड़े रखती है? तो आंसर है रूट्स, मतलब जड़ें। चौथा क्वेश्चन है, दीज ग्रो डाउन इनटू द सॉइल। कौन सी चीज़ है जो नीचे मिट्टी में जाती है? तो एक आंसर है रूट्स, दूसरा आंसर है लीव्स। तो मिट्टी में नॉर्मली जो जाते हैं वो रूट्स जाते हैं, मतलब प्लांट्स की जड़ें जाती हैं।
लीव्स होते हैं पत्ते, पत्ते ऊपर होते हैं, जड़ अंदर होती है, तो सही आंसर है रूट्स। फिफ्थ आंसर क्वेश्चन है दीज कंटेन सीड्स फ्रॉम विच न्यू प्लांट्स ग्रो। इस चीज़ में से हमारे लिए नए पौधे बनाने के लिए बीज होते हैं। इनमें से कौन सी चीज़ है जिसमें से नए पौधे उगाने के लिए बीज मिलते हैं? तो पहला है लीव्स, दूसरा है फ्रूट्स। तो पत्तों से बीज मिलेंगे या फ्रूट्स से मिलेंगे? तो आंसर है फ्रूट्स, मतलब उसके फल। सिक्स्थ है दिस इज ए रूट दैट वी ईट। ये एक जड़ है जिसको हम खाते हैं। क्वेश्चन है ये एक जड़ है जिसको हम खाते हैं। इसका आंसर है कैरेट और कैबेज। कैरेट होती है गाजर और कैबेज होती है गोभी। तो हम ये आंसर जो है कैरेट वो सही है, क्योंकि ये धरती के अंदर होती है, कैबेज बाहर होती है। तो इसका आंसर आ गया कैरेट। तो आज के लिए बच्चों इतना ही काफ़ी है। इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे।